अस्सलाम वालेकुम शौकीन हज़रात के लिए एक नई बकरी लेके आए हैं, मक्खी चीनी बीतल, जिसके साथ दो बच्चे हैं, एक मेल और फीमेल। अगर किसी भाई ने ख़रीदनी हो तो हमारे नंबर 0305599327 पर रब्ता करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को, और मज़ीद ऐसी वीडियो के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।